अगर आप भी अपनी गाड़ी में एग्जॉस्ट लगवाने की सोच रहे हो या फिर लगवाया है तो आपको एग्जॉस्ट से जुड़े कुछ नुकसान बता देता हूँ। पहला नुकसान, एग्जॉस्ट के कारण इंजन बहुत हीट होता है। अगर इंजन ओवर हीट हुआ ना तो पिस्टन डैमेज होने की बहुत ज्यादा रिस्क है। दूसरा नुकसान ये है कि साउंड और पावर तो बढ़ेगा ही और इसी कारण गाड़ी पेट्रोल ज्यादा खाएगी और ये टाइम के साथ ज्यादा भी हो सकता है। तीसरा नुकसान, जब कोई एग्जॉस्ट लगवाता है ना तो तुम्हें हर कोई नोटिस करेगा और खास करके पुलिस वाले, और जिस दिन तुम्हें पुलिस वाले ने पकड़ लिया एग्जॉस्ट के साथ तो वो तुम्हारी गेंद मार लेंगे और इस जुर्म के लिए तुम्हें पुलिस वाले कभी माफ नहीं करेंगे और अच्छा खासा चालान की लिस्ट देंगे। और चौथा नुकसान यह है कि इस एग्जॉस्ट के कारण अगर गाड़ी के इंजन में कुछ प्रॉब्लम आए और आप सोच रहे हो कि बीमा कंपनी से क्लेम करके मैं गाड़ी का इंजन सही करवा लेता हूँ तो कंपनी वाला इसे रिजेक्ट कर सकता है। ये चीजें एक शॉर्ट टाइम के लिए ठीक है। अगर आप एग्जॉस्ट को लंबे समय तक लगा के रखते हो इस कारण से गाड़ी को बहुत ज्यादा दिक्कत होगी और साथ में आपको भी। इसलिए मैंने तो वापस कंपनी वाला लगवा लिया। इसको तो घर पे रख दिया आपने, पर रोला तो इसी से जमता था यार सही में।